अरे आज मालिक को क्या हो गया, ऐसे क्यों बैठे हैं? अरे टाइगर मुझे बहुत ठंड लग रही है, जल्दी से थर्मामीटर चेक कर, बता मुझे कितना बुखार है। अरे बाप रे बाप, मालिक का तो पूरा 100 डिग्री तक बुखार चढ़ा है। चलो यहाँ से चुप्पे से निकल जाता हूँ, वरना मालिक तो मुझे रोक लेगा। अब तो टाइगर ने भी मेरा साथ छोड़ दिया। मालिक के सामने अच्छा बन के जाता हूँ, वरना मालिक तो सोचेगा कुछ तो गड़बड़ है। अबे यार मेरी तो नाक भी बह रही है, अब क्या करूँ? थर्मामीटर को फ्रिज में रख देता हूँ। अरे टाइगर फ्रिज के पास क्या कर रहा है? फ्रिज को बंद कर दिया है, अब यहाँ से निकल जाता हूँ। अरे टाइगर मेरे लिए हरी सब्जी बना दे। अरे मालिक वही तो कर रहा हूँ मैं। अरे अब क्या पूरा डिब्बा डालेगा क्या? अरे मालिक गलती हो गई। देख टाइगर नमक को ऐसे डालते हैं। ठीक है मालिक, मुझे लगता है नमक कम है, थोड़ा और डाल देता हूँ। बहुत बढ़िया टाइगर।